फ्रेंड्स, दिस इज तन्वी फ्रॉम एफबीएस क्लासेस। आज 1 सितंबर 2018 के हिंदी ट्यूटोरियल के साथ हाजिर हूँ। सबसे पहले आप हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें हमारे लेटेस्ट वीडियोस के लिए। इस पूरे लेक्चर को जो है द हिंदू ट्यूटोरियल पे बेस्ड किए जाते हैं। पूरे लेक्चर को 4 पार्ट पे डिवाइड किया गया है। वोकैबुलरी, द हिंदू ट्यूटोरियल के 10 वोकैब्स होते हैं विद देयर सिनोम्स एंटोनिम्स एंड देयर मीनिंग्स। English comprehension with 5 multiple type question. It is also prepared from the Hindu editorial. 5 idioms and phrases. And the next one is essay writing section. Coming to the first section, that is our vocab section. And the first word is overhaul, means nirakshan karna. Verb and the meaning is to repair or improve something so that every part of it works as it should. कहने का यहाँ पे इसका मतलब है कि किसी भी चीज़ को आप उसको रिपेयर करते हैं या उसको और भी उसमें इम्प्रूवमेंट करते हैं या इम्प्रूवमेंट करते हैं ताकि वो जिस तरह से एक्चुअल उसी तरह से वो काम कर सके, उसको बोलते हैं निरीक्षण करना, ओवरहॉलिंग। एंड द सिनोम्स आर रिवैम्प, रिफर्बिश, इम्प्रूव। एंड द एंटोनिम्स आर इंजर, रप्चर, splintering. And the example is the government has recently overhauled the healthcare system. Second one is trenchant, means prabhavshali, more effective होता है, आप बोल सकते हैं ज़्यादा जिसका जो है लोगों पर असर पड़े उसे हम लोग बोलते हैं trenchant. And the adjective and the meaning is to severe expression, strong criticism or forceful opinion. And the synonyms are incisive, caustic, keen. And the antonyms are ineffective, unclear, obtuse. And the example is his voice is alternately anarchic and involved, angry and caring, trenchant and lyrics. थर्ड वन इज tenaciously, मीन्स दृढ़तापूर्वक, किसी चीज़ को आप पूरे डिटरमाइंड होकर के करते हैं उसे हम लोग बोलते हैं एडवर्ब है कि एंड द मीनिंग इज इन अ वेरी डिटरमाइंड वे. एंड द synonyms आर resolutely, firmly, steadfast. And the antonyms are blindly, aimlessly and adjustable. And the example is he fought tenaciously to keep his job. Fourth one is pertinent, means prasangik, ye ek adjective. And the meaning is relating directly to the subject being considered. ये डायरेक्टली सब्जेक्ट से रिलेट करते हैं, इसे किसी और चीज़ से कंसिडर ना करते हुए. सिनोम्स आर रिलेवेंट, एप्ट, appropriate. And the antonyms are irrelevant, extraneous, unsuitable. And the example is chapter 1 is pertinent to the post-war period. Fifth one is dilution, means halkapan. Ye ek noun hai, and the meaning is the action of reducing the strength of a feeling, action, etc. means किसी भी चीज़ को अगर ज़्यादा वो strong है, ज़्यादा powerful है, तो उसके powers को थोड़े decline करना, यानी कि उसमें थोड़े हल्कापन लाना, normal उसे करना, ये dilution कहलाता है. द synonyms आर weakening, thinning, watering. एंड द antonyms आर concentration, application, advertence. एंड द example इज स्टेट्स आर अंडर वे टू सी वेदर 2 dilution ऑफ दिस वैक्सीन आर इफेक्टिव. Mooted means विचार करना, verb. And the meaning is to suggest something for discussion. Synonyms are debated, argued, assumed. And the antonyms are taken. And the example is his name was mooted as a possible successor. Seventh one is rigorous, means parishud, adjective. And the meaning is careful to look at or consider every part of something to make certain it is correct or safe. हर एक चीज़ को बारीकी से आप बोल सकते हैं देखना या फिर कंसीडर करना ताकि सारी चीज़ें जो हैं वो सेफ हो और करेक्ट हो, उसे रिग्रस बोलते हैं. द सिनोम्स आर एग्जैक्ट, रिजिड, मेटिकुलस. एंड द एंटोनिम्स आर लीनियंट, माइल्ड, केयरलेस. एंड एग्जाम्पल इज ईच ऑफ दिस टॉपिक इज प्रेजेंटेड इन डिटेल्ड एंड रिग्रस प्रोज. एट्थ वन इज इनोकस, मिस क्षति न पहुँचाने वाला, नुकसान नहीं पहुँचाने वाला. एडजेक्टिव एंड द मीनिंग इज कम्प्लीटली हार्मलेस. एंड द सिनोम्स आर इनऑफेंसिव, नेइव, अनऑफेंडिंग. एंड द एंटोनिम्स आर इंजूरियस, डैमेजिंग, डिस्ट्रक्टिव. एंड द एग्जाम्पल इज सम मशरूम लुक इनोसियस बट आर इन फैक्ट पॉइजनस. नाइन्थ वन इज सेडिटियस, मिस सेडिशियस, मिस राजद्रोही. Adjective and the meaning is intending to persuade other people to oppose their government. And the synonyms are insurgent, rebellion, disloyal. And the antonyms are compromising, devoted,
unprovocative. And the example is, she was arrested after making a speech that the government considered to be seditious. 10th one is enunciated, means sthapit, established. And the verb and the meaning is to express and explain a plan or principally, clearly or formally. And the synonyms are uttered, spoken, pronounced. And the antonyms are muffled, slurred, intimate. And the example is, in the speech, the leaders enunciated his party's proposal for tax reform. These were the vocab section. Coming to the next section, that is our Hindi tutorial analysis section. और आज का जो tutorial है वो आपके section 124A in IPC के तहत जो है उनके बारे में दिया गया. अब आप बताएंगे section I-124A क्या है. तो section 124A जो है राजद्रोह, यानी कि जब आप बोल सकते हैं देशद्रोह, राजद्रोह बोल सकते हैं, इसको relate करते हैं. बेसिकली ये जो है आप देखेंगे कि सेक्शन 124 जो है इंडियन पिनल कोड का, वो कॉलोनियल रूल से, यानी कि ये जो है कॉलोनियल रूल के द्वारा लाया गया था, जो अभी तक हमारे साथ है, अभी तक हमारे यहाँ वो लागू है. यहाँ तक कि उस समय जो रिजाइम था कि जो सेंटर और स्टेट जो हैं ऑफन जो आप सोनी ना पुअर लाइट आफ्टर दे इन्वोक द सेक्शन, यानी कि जो एक्टिविस्ट हैं, जो डायरेक्टर डिट्रैक्टर हैं, राइटर्स हैं, इवन कार्टूनिस्ट वगैरह जो हैं, अगर गवर्नमेंट या सेंट्रल स्टेट्स के अगेंस्ट में अगर कोई लिखते हैं या फिर कोई कार्टून्स वगैरह करते हैं, तो उनके ऊपर जो है सेक्शन 124 आईपीसी के तहत जो है वो सेंशन लगाए जाते हैं. आप देखेंगे डिस्पाइट ऑल दिस, इन सब चीज़ को छोड़ के भी अगर आप देखेंगे तो 124A जो है वो सक्सेसिव जनरेशन को, अब उसमें थोड़े से बहुत सारे सालों से वो चलता आ रहा है, वक्त के साथ जो है वो कॉलोनियल रूल, मैंने आपको पहले भी बताया कॉलोनियल रूल से चलता रहा है, उसमें जो है अब रिकन्सिडर करने की बात की जाइए. लॉ कमीशन ने थर्ड टाइम में, यानी कि 50 सालों में, 5 डिकेड्स में जो है वो थर्ड टाइम जो है इसके रिविजिटिंग के लिए जो है बोला, उन्होंने ये बात रखी थी. अब रिकंसीडर जो है प्रेजेंट वेरियस जो इश्यूज हैं उन पे बात कही जा रही है कि जो इस पर एक नेशनल डिबेट होने चाहिए. पर्टिकुलरली जो है इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस हो रहे हैं. पहला है तो हाउ फार इट इज़ जस्टिफाइड फॉर इंडिया रूटेन एन ऑफेंस इंट्रोड्यूस बाय द ब्रिटिश टू सप्रेस द फ्रीडम स्ट्रगल, यानी कि जो फ्रीडम स्ट्रगल थे उस वक्त उसको सप्रेस, उसको दबाने के लिए ये चीज़ को लाया गया था कि जो भी सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे आपको उनको जो है सेक्शन 124A लगाए जाएंगे. लाइक अब हम लोग जो है वो डेमोक्रेटिक इंडिया में रहते हैं, हम लोग डेमोक्रेसी में रहते हैं, यहाँ पर हमारे पास फंडामेंटल राइट्स भी हैं, अपने भावनाओं को एक्सप्रेस करने के भी राइट्स हैं. तो वहाँ से अभी तक में जो इतने साल बीत चुके हैं, फिर भी ये चीज़ हमारे यहाँ जो है, इवन जो है आपके ब्रिटेन जो है इसको खुद जो है बॉलिश कर चुके हैं 10 ईयर्स अगो. अर्लियर रिपोर्ट जो है 1968 में लॉ कमीशन के द्वारा रिजेक्ट कर दी गई थी रीअपीलिंग दिस सेक्शन के रिगार्डिंग. 1971 में पैनल जो है वांटेड उसमें थोड़े से एक्सपैंड करने की बात कही गई थी कि इसमें थोड़े एक्सपेंडेशन किए जाएंगे, इसे थोड़े से डाइल्यूट और मूटेड करने की बात, यानी कि उसको हल्का और नर्म करने की बात कही जा रही है इनके दो टर्म्स के बीच में. जैसे कि आपका जो सेक्शन जो है इधर 3 ईयर्स और लाइफ, और दूसरे हैं आपके मैक्सिमम सेक्शन एट 7 ईयर्स को देखते हुए इम्प्रिजमेंट विथ फाइन लगाया गया था. तो इसके जो भी इम्पैक्ट है उसको थोड़े से कम करने की बात की जा रही है, समय के साथ बदलाव करने की बात कही जा रही है, क्योंकि उस जब ये लाया गया था तब हमारे पास कॉलोनियल रूल थे. वहाँ पे जो है वो मुद्दा ये था कॉलोनियल रूल का, ब्रिटिश गवर्नमेंट का, कि जो कॉलोनियल रूल का कि वो सप्रेस करें, जो उनके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे उनको वो पनिशमेंट करेंगे. लेकिन अभी जो है हमारे एक ट्रूली फंक्शन के लिए, स्मूथ फंक्शन के लिए ऑब्जेक्शंस की भी ज़रूरत होती है. तो अगर वो ऑब्जेक्शंस हमारे यहाँ अगर नहीं देखे जाएंगे तो गवर्नमेंट को तो गवर्नमेंट की फंक्शनिंग को भी डिटरमाइन नहीं किया जाएगा. तो इसके रिगार्डिंग भी इसे अबॉलिश करने की बात कही जा रही है. बहुत सारे ऑब्जेक्शंस इसमें देखा नहीं, इनका जो डेफिनेशन है वो बहुत वाइड है, जिसको ओवर ब्रॉड कहा जा सकता है, जो कि बहुत ही हार्मफुल है छोटी छोटी चीज़ों को देखने. अगर कोई इसमें प्रेजेंट लॉ अगर कोई क्रिटिसाइज करता है या फिर कोई पॉलिसीज़ वगैरह पर्सनलिटी स्लोगन्स वगैरह वॉइसिंग अप करते हैं तो उनके ऊपर जो है वो 124A लगाया जाता है और उनको जो है वो प्रॉब्लम्स होते हैं.
आप देखेंगे कि इनफैक्ट सो माइंडली हैव सम प्रोजिक्यूशन, उसमें सम प्रोजिक्यूशन जो है रिसेंटली आप देखेंगे इन जो वॉयलेंस होगी जो क्रिएट पब्लिक डिसऑर्डर को करने के लिए उसमें इसे इंग्रेडिएंट ऑफ ऑफेंस माना जाएगा, इसे हैज़ बीन फॉरगेटन, इसे भूला जा चुका है, लेकिन लॉन्ग सेडिशन यानी कि जो रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन है फ्रीडम ऑफ स्पीच वगैरह जो मैंने आपको पहले भी बताया उस पर ये कहीं ना कहीं जो है वो देखे जा रहे हैं कि ऑब्जेक्शंस लग रहे हैं, इवन जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसको भी ये हार्म करेंगे। तो इसमें वक्त के साथ इसमें अमेंडमेंट करने की ज़रूरत है और इसे डेफिनेशन को नैरोवर करने की ज़रूरत है ताकि इसकी स्मूथ फंक्शनिंग हो सके। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ, वो है आपके हिंदी ट्यूटोरियल इंग्लिश कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन की तरफ एंड द फर्स्ट वन इज इन द फॉलोइंग क्वेश्चन आउट ऑफ द फोर अल्टरनेटिव चूज द वर्ड विच बेस्ट एक्सप्रेस द मीनिंग ऑफ द गिवन वर्ड ट्रेंचेंट एंड द ऑप्शंस आर ए अनक्लियर, बी इनइफेक्टिव, सी कॉस्टिक, डी obtuse and the correct answer is C, caustic. Second one, in the following question out of the four alternative choose the word which is opposite in the meaning to the given word mooted and the options are A, debated, B, taken, C, assumed and D, argued and the correct answer is B, taken. Third one, in the following question out of the four alternative choose the word which is similar in the meaning to the given word seditious and the options are A, devoted, B, compromising, C, unprovocative and the insurgent and the correct answer is D, insurgent. Fourth one, that in sentences given with blanks are filled with an appropriate word, four alternatives are suggested for each question and the question is the law commission for the third time in 5 decades is now in the process dash the section, the options are A, of revisited, B, with revisiting, C, of revisiting and D, with revisited and the correct answer is C, of revisiting. Fifth one, the sentences given with blanks are to be filled with an appropriate word for alternative as suggested for each question and the question is the foremost objection to the provision dash sedition is that its definition remains too void and the options are A, on, B, for, C, with, D, at and the correct answer is A, on. Coming to the idioms and phrases section and the first is go down well with means yathochit avivad pana, meaning is applauded by and the example is 3 standing ovations, wow your performance really well, down well. Second one is get the wind up means darna, to be scared and the example is they have the wind up after we threatened them with legal action. Third one is give me a hand, madad lena, to take help and I hope that someone will give me a hand with these bags. There is no way I will make it to the 5th floor on my own. Fourth one is gain ground, prasiddh hona, and the meaning is become popular. Example is new moral attitudes are gaining around ground. Fifth one is griggle gabble, means murkhtapur vartalap, and the full stop. And the example is he always do griggle gabble in serious situation. Coming to the next section, that is our essay topic section. Today's topic is section 124A is good or need revisitizing. आपको लगता है section A जो है वो सही है या फिर इसमें revisitizing की ज़रूरत है, इसमें changes की ज़रूरत है? अपने answers please हमें inbox करें. इस तरह के टॉपिक जो आपको दिए जाते हैं अगर आप उस पर आंसर्स प्रिपेयर करते हैं, इनबॉक्स करते हैं तो दूसरे के भी आप रिव्यूज़ देख पाएंगे और प्लस अपनी जो भी चीज़ें हैं उसके प्रैक्टिस भी हो पाएंगी, इससे आपके राइटिंग स्किल भी डेवलप करेंगे और प्लस बीपीएससी, यूपीएससी या बैंक, पीओ जैसे एग्जामिनेशन में अगर आपके इंटरव्यूज़ होते हैं या जीडीज होते हैं तो उसमें भी आपके कंसेप्ट क्लियर होने की वजह से रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर आप इजी वे में दे पाएंगे. इस लेक्चर के दौरान जो एडिटोरियल आपके स्क्रीन पे आते हैं प्लीज़ उसे रीड आउट कीजिए ताकि आपके प्रोनाउंसिएशन और कम्युनिकेशन स्किल डेवलप करेंगे. किसी तरह के आपके पास अगर सजेशंस हैं हमारे वीडियोस के लिए तो प्लीज़ हमें इन कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें, हम कोशिश करेंगे उस सजेशंस को एक्सेप्ट करें. हमारे यहाँ मी एवरेस्ट मिशन IAS जो हैं क्लासेस आर गोइंग ऑन एंड 64th BPSC PT एग्जाम बैच एंड आर गोइंग ऑन आल्सो एंड 3 integrated सिविल सर्विसेज कम ग्रेजुएशन बैच आर गोइंग ऑन विथ आवर बेस्ट फैकल्टीज हेयर एंड आवर फॉर एनी क्वेरीज यू मे कॉल अस ऑन 9334489006, 9334489006 एंड 8651728484, 8651728484 एंड यू कैन ऑल्सो कम इन आवर ऑफिस प्रमिसेज, आवर एड्रेस इज अपोजिट एन कॉलेज बिसाइड ऑर्चिड मॉल बोरिंग रोड पटना, अपोजिट एन कॉलेज बिसाइड ऑर्चिड मॉल
बोरिंग रोड पटना. प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर वीडियोज़.